हेलो अस्सलाम वालेकुम, जुमा मुबारक। कैसे हैं आप सब? तो फिर से हम लोग आ चुके हैं लाइव में और हमारे साथ देखे आज फिर से हमारे हम लोग। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? और हम लोग जा रहे हैं आज कहाँ जा रहे हैं? आज हम लोग फिर से जा रहे हैं नई राह, नए दौर और नई लोकेशन पे। तो हम लोग अब केप में हम लोग अब पहुंचने वाले हैं। देख सकते हैं यहाँ से वो दूर पे वहाँ पे है केप। रास्ता थोड़ा सा कच्चा है, इसीलिए गाड़ी संभल के चलाइए। और जाने पे भी वहाँ देख सकते दूर, तो वहाँ गाड़ी जो है वहाँ जाना है आप लोग को। वहाँ पे तो लाइव में जुड़े रहिए, देखते रहिए। ये सब क्या क्या कमेंट करता है, आलतू फालतू कमेंट सब। बहुत अच्छा काम किया बाबू, इसमें बताने वाला बात है। मजाक करने का भी एक लिमिट होता है, ठीक है? आलतू फालतू बात सब मत बोला कर, ठीक है? गुड्डू तो देख सकते हैं हम लोग में। देखिए